जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा बर्ड का सेटअप तैयार हो गया। यहाँ पे 2 फिंचेस है और भी बहुत चीज़ें, लवर्स है, बजीज हैं, ये मेरे 2 पैरट्स हैं। अभी इन सबके लिए कॉलोनी बनानी है बड़ी सी। जब कॉलोनी बन जाएगी तो हम आपको दिखाएंगे। ये मेरे पास 10 पेड़ अभी फिलहाल है। एक पेड़ वो फिंच है, एक पेड़ लवबर्ड है, एक पेड़ पैरेट है, बाकी और मैं बढ़ाऊंगा। देखते हैं, ये मैंने खाने को गेहूँ दी है भिंगो के।